संगत जी प्यार से कहना धन निरंकार जी। सात संगत जी, कई जन्म भय कीट पतंगा, कई जन्म गज में कुरंगा, कई जन्म पंखी सरप होइयो, कई जन्म हैवर बिखर हो जोइयो, मिलू जगदीश मिलन की बरिया, चिरंकाल ई दे संजरिया। सात संगत जी, कई जन्म हमें यूं ही भटकते रह गए। प्यारी सात संगत जी, कहीं कीट बन गए, कहीं पतंगा बन गए, कहीं प्यारी सात संगत जी हाथी बन गए तो कहीं घोड़े बन गए। प्यारी सात संगत जी, ये जन्म हमें इतना अमोल जन्म मिला है। प्यारी सात संगत जी, यही हम वादा करके आए कि हमें, हे मेरे सतगुरु, हे मेरे निरंकार, कि हम तेरे इस युग में आकर एक परमात्मा का ध्यान करेंगे और परमात्मा की भक्ति करेंगे। लेकिन प्यारी सात संगत जी, जब ये मोह माया के जैसे जैसे जन्म बड़ा हुआ, सात संगत जी, वैसे वैसे हम सब कुछ भूल बैठे और इस वही तेरी मेरी में ही पड़ गए। एक जो भी प्यारी सात संगत जी दुनियावी चीजों ने हमें घेर लिया, हम उसी में ही रह गए। प्यारे सात संगत जी, अपने किए हुए वायदे हम भूल जाते हैं कि हमें कैसे अपने सतगुरु का ध्यान करना है, निरंकार से जुड़ना है, निरंकार की भक्ति करनी है, निरंकार का शुक्राना करना है। आओ प्यारी सात संगत जी, हमें जो भी मालिक ने दिया है, जो भी निरंकार ने दिया है, जो भी सतगुरु ने दिया है, हम उसका शुक्राना करना आ जाए, हम शुक्रिया कर पाए। प्यारी सात संगत जी, ऐसे ही हम जन्मों जन्म ही अपने बिगाड़ते चले आए हैं। इस कर्मों का भी प्यारी सात संगत जी सारा ही खेल होता है। आओ सात संगत जी, हम एक कथा के अनुसार प्यारे सात संगत जी कहानी के हिसाब से ही प्यारे सात संगत जी दासी एक बात कहेगी कि एक आदमी अंधा भी था और साथ में गंजा भी था। थोड़ी सी गलती के कारण राजा ने उस बेचारे को एक ऐसी जेल में बंद कर दिया जो खास तौर पर भूल भुलैया जैसी बनाई गई थी। उस जेल के कई नकली दरवाजे थे, पर बाहर जाने के लिए एक ही दरवाजा था। राजा का हुक्म था कि जो कोई उस ठीक दरवाजे को ढूंढकर बाहर निकल जाएगा, उसको छोड़ दिया जाएगा। सात संगत जी, काफी देर तक वह अंधा आदमी जेल की दीवारों के साथ साथ असली दरवाजे को ढूंढता रहा। लेकिन जब वह दरवाजे के पास आता तो अचानक उसके सिर में खुजली होने लगती। वह सिर में खुजली करने लग जाता और दरवाजे से आगे निकल जाता। इसी तरह हर बार जब वह दरवाजे के पास आता तो उसके सिर में खुजली हो जाती और वह असली दरवाजे को ढूंढ न पाता। इस प्रकार वह जेल की दीवारों के साथ साथ घूमता रहा और हर बार असली दरवाजे से आगे निकल जाता। सात संगत जी, यही हाल हमारा है। जब मनुष्य जन्म मिलता है तो उसे मन की लज्जतों में गुजार देते हैं और फिर से 84 के चक्कर में पड़ जाते हैं। सात संगत जी, यही वक्त मुक्ति का होता है और हम गंवा देते हैं। हम प्यारे सात संगत जी भूल बैठते हैं कि हमने सेवा सिमरन सत्संग के साथ जुड़ना है। ये दुनियावी चीजें प्यारी सात संगत जी जरूरत की तो हैं, लेकिन हम उनसे उतना मोह डालें जितना कि हमें गुजारा करना है। प्यारे सात संगत जी, जितना हो सके मन अपने सतगुरु के चरणों में लगाना है, सेवा सिमरन में लगाना है। सात संगत जी, जो सतगुरु के सहारे जुड़ जाता है, सतगुरु के साथ लड़ लग जाती है, तो प्यारी सात संगत जी सतगुरु अपने आप ही उसकी संभाल कर लेते हैं। सात संगत जी, कमियां हमारे अंदर होती हैं कि हम सतगुरु को छोड़कर इधर उधर भटक जाते हैं। कोई भी प्यारी सात संगत जी थोड़ी सी परेशानी होती है, घर में हुई, प्यारी सात संगत जी कारोबार में हुई, तो मन डावाडोल कर लेते हैं। सात संगत जी, हमें चरनामत भी प्यारी सात संगत जी यूज करना चाहिए। सात संगत जी बहुत ताकत है। सात संगत जी, अजमाने की बात है कि हम प्यारी सात संगत जी अपने सतगुरु को छोड़कर जो भी प्यारी सात संगत जी कह देता है उधर ही भटक जाते हैं। प्यारी सात संगत जी, यही है कि एक बार एक राजा की लड़की का स्वयंवर था। नारद जी, जो भक्त शिरोमणि कहलाते थे, भगवान विष्णु के आगे प्रार्थना की कि मुझे सुंदर सा चेहरा दे दो, मैं अमुक लड़की के स्वयंवर में जाना चाहता हूँ। भगवान ने यह विचार किया कि कहीं यह काम के वश में न हो जाए, उसे बंदर का चेहरा दे दिया।
जिस वक्त वर चुनने का समय आया, लोगों को पीछे हटाकर नारद इस विश्वास के साथ आगे खड़ा हो गया कि कन्या उसी के गले में हार डाल देगी। लड़की आगे निकल गई। दिल में ख्याल आया कि शायद उसने देखा ही नहीं। लोगों को हटाकर फिर आगे जा खड़ा हुआ। लड़की ने कहा, बार बार उछलता क्यों है? शीशे में अपना मुंह तो देख। जब नारद ने शीशे में अपना मुंह देखा तो बंदर का मुंह क्रोध में आ गया। भगवान से कहने लगा कि मैं आपको श्राप दूंगा। विष्णु भगवान ने कहा, मुझे श्राप मंजूर है, लेकिन मैं अपने भक्त को गिरते हुए नहीं देख सकता था। साथ संगत जी, मन बड़े बड़ों को गिरा देता है, लेकिन भगवान हमेशा अपने सेवकों की संभाल कर लेते हैं। प्यारे साथ संगत जी, ऐसे ही हमारे सतगुरु बाबा भी प्यारे साथ संगत जी, सतगुरु माता जी भी प्यारे साथ संगत जी, अपने भक्तों का प्यारे साथ संगत जी अपने आप ही आगे अड़ जाती हैं। और प्यारे साथ संगत जी, कहीं भी हमें दुख तकलीफ होती है तो प्यारे साथ संगत जी हमारा अपने आप ही ठीक हो जाते हैं। एक बनती तो प्यारे साथ संगत जी यहाँ पर विश्वास की बात है। यदि हमारे मन में विश्वास है तो प्यारे साथ संगत जी दुनियावी कोई ताकत नहीं है जो उसको प्यारे साथ संगत जी टाल सके। सतगुरु की महिमा अपरंपार है। सतगुरु का प्यारे साथ संगत जी वचन पक्का है। जो प्यारे साथ संगत जी सतगुरु माँ अपने मुख विगार से जो भी वचन निकाल देती हैं, साथ संगत जी विश्वास के साथ चलकर देखना है कि कैसे हर वचन प्यारे साथ संगत जी पूरा होता है। साथ संगत जी हमें विश्वास के साथ सतगुरु सिमरन सेवा सत्संग करना चाहिए। साथ संगत जी विश्वास में ही ताकत है। कहीं भी प्यारे साथ संगत जी हम डोले ना, कहीं भी प्यारे साथ संगत जी किसी के बहकावे में ना आए। साथ संगत जी दुनिया में तो जो भी संसार में चीज़ें हैं प्यारे साथ संगत जी अपनी तरफ आकर्षित करती हैं, लेकिन साथ संगत जी हमें अपने सतगुरु के वचनों पर अटल रहना है। कहीं प्यारी साथ संगत जी डगमगाना नहीं है। साथ संगत जी यदि हम एक जगह अटल रहेंगे तो प्यारे साथ संगत जी हम दुनिया का कोई भी सुख ऐसा नहीं होगा जो हमारी झोली में नहीं होगा। साथ संगत जी विश्वास करके देखें कि दुनिया के सारे सुख साथ संगत जी हमारे झोली में होंगे। कहते भी हैं कि दुनिया दे सारे सुख पा दे मेरी झोली विच, फिर भी मिलामी रखी संतां दी टोली विच। आओ प्यारी साथ संगत जी, जहाँ भी हम सुख है दुख है, लेकिन साथ संगत जी हमें अपनी सत्संग की टोली नहीं छोड़नी। हमें सत्संग को नहीं छोड़ना, सेवा को नहीं छोड़ना, सिमरन को नहीं छोड़ना। तभी प्यारी साथ संगत जी हम जीवन का आनंद ले सकते हैं, इस जन्म का आनंद ले सकते हैं, अपनों कर्मों को संवार सकते हैं। आओ प्यारी साथ संगत जी, दासी अपने लिए भी यही झोली फैलाकर भीख मांगती है कि दासी को भी प्यारी साथ संगत जी सुमत आ जाए, बख्शिश हो जाए। प्यारी साथ संगत जी दासी पर भी यही बख्शिश करो कि दासी भी प्यारी साथ संगत जी सेवा सिमरन सत्संग करती हुई अंतिम श्वासों तक प्यारी साथ संगत जी जुड़ी रहे। और साथ संगत जी दासी के चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर देना, ताकि साथ संगत जी दासी आप जी का भी आशीर्वाद लेती रहे। साथ संगत जी प्यार से कहना, धन निरंकार जी।